أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهله الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين دعاء سلامتي إمام الزمان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صلوات على محمد وعلى آله حاضرین اکرام قدر سلسلہ گفتگو کی آج چوتھی تقریر ہے اور موضوع سخن جو ہمارا ان گفتگووں میں رہا ہے وہ اصحاب امیر المومنین ہے مسلسل تین گفتگو ایک ایسی شخصیت کی ذات پر ہوئی ہے کہ جس کو خود پیغمبر نے اون کیا اور اس انداز سے جملہ کہا کہ سلمان منا اہل البیت کہ سلمان ہم اہل بیت میں سے ہیں سلمان کا ہی جملہ کہ میں علی ابن ابی طالب سے اس لیے محبت کرتا ہوں کہ میں نے پیغمبر سے سنا ہے کہ پیغمبر فرماتے تھے اے علی جو تجھ سے محبت کرے مجھ سے محبت کرتا ہے اور جو مجھ سے محبت کرے وہ خدا سے محبت کرتا ہے وہ یہ در حقیقت قرآن کریم کی وہ آیت جو روزانہ کی بنیاد پر ہم سنام کلام کے طور پر پیش کر رہے ہیں کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ کہ اگر تم خدا سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو خدا کو دوست رکھتے ہو تو اس کے حبیب کی اتباع کرو جب اس کے حبیب کی اتباع کرو گے تو پھر پروردگار عالم تم سے محبت کرے گا وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ اور تمہارے گناہوں کی مغفرت کرے گا تو وہ پیمانہ کیا ہے کہ جو خدا کی محبت کے لائق ہمیں بناتا ہے ایک ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم خدا سے محبت کرتے ہیں ایک نتیجہ ہے کہ خدا ہم سے محبت کرے اگر ہم یہ چاہیں کہ خدا ہم سے محبت کرے تو کیا کریں پیغمبر کی اتباع کریں یعنی پیغمبر نے جس چیز کو ہم سے مانگا اس چیز کو ادا کرنا شروع کریں نتیجہ یہ ہوگا کہ خدا ہم سے محبت کرے گا اور پیغمبر نے اپنی زندگی میں ایک سوال کیا ہے اس پورے کار رسالت کو انجام دینے کے بعد اور وہ سوال یہ ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى کہ میں تم سے کسی چیز کا سوال نہیں کرتا مگر یہ کہ میرے اقربا سے محبت کرو قرآن کریم کی اسی آیت کے ذیل کے اندر جب ختمی مرتبہ رحمت مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
سے سوال کیا گیا کہ پروردگار عالم کی محبت تک کیسے پہنچا جا سکتا ہے، تو پیغمبر نے ایک ٹرمینالوجی استعمال کی کہ وہ شخص خدا کی محبت تک پہنچ سکتا ہے. آیت اللہ ری شہری میں میزان الحکمہ کے اندر اس روایت کا تذکرہ کیا کہ وہ شخص خدا کی محبت تک پہنچ سکتا ہے کہ جو عروت الوسخہ سے متصل ہو جائے. اب ذہن میں رہے کہ پیغمبر کا جملہ ہے عروت الوسخہ، کسی شخصیت کی بات نہیں ہو رہی. عروت الوسخہ سے متصل ہو جائے وہ خدا کی محبت تک پہنچ سکتا ہے. کسی نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ اس کی وضاحت فرما دیجئے. پیغمبر نے کہا کہ عروت الوسخہ یعنی اللہ کی مضبوط رسی. آیت الکرسی کی تلاوت کی اور اس مقام تک آ کر پہنچے اور اس انداز سے بتلایا کہ جب انسان خدا کی مضبوط رسی سے جڑ جاتا ہے. آیت الکرسی کی اگر ہم تلاوت کریں، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یعوده حفظهما وهو العلی العظیم لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی. کہ جو پروردگار عالم پر ایمان لے کر آئے، طاغوت کا انکار کرے، اگر وہ خدا کی مضبوط رسی سے جڑا ہوا ہے، لن فسام لہا، تو پھر گمراہی اس کا مقدر نہیں ہے. کہ جو خدا کی محبت تک پہنچنا چاہتا ہے وہ عروۃ الوثقی سے متصل ہو جائے. اب یہاں پر کسی ادارے کی بات نہیں کی جا رہی، عروۃ الوثقی سے متصل. پیغمبر اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ اس کا مطلب علی ابن ابی طالب کی ذات اقدس ہے. جو علی ابن ابی طالب سے متصل ہو گیا وہ خدا کی محبت کا حقدار ہو جائے گا، وہ خدا کی محبت تک پہنچ جائے گا. اسی لیے پیغمبر کی جو روایتیں ملتے ہیں معجزات آل محمد کے اندر، مناقب شہر عاشوب کے اندر، پیغمبر نے اس بات کو بیان فرمایا ہے جو میں نے پہلی گفتگو کے اندر بھی آپ کی سماعتوں کے نظر کیا تھا کہ کچھ سوال کرنے والے ایسے ہوتے ہیں جو سوال کرنے کے لیے آتے ہیں، کچھ سوال کرنے والے تنگ کرنے کے لیے آتے ہیں. پیغمبر کی خدمت میں جو دوسرا شخص آیا تھا جو سمجھنے کے لیے آیا تھا، پیغمبر نے اس سے کہا تھا کہ علی خدا کی وہ مضبوط رسی ہے، علی وہ خدا کی طرف سے بنایا ہوا درخت ہے کہ جس کی جڑیں جنت کے اندر ہیں، جس کی شاخیں دنیا کے اندر ہیں. بس جو ان شاخوں سے، ان جڑوں سے، اس رسی سے متصل ہو گیا وہ خداوند متعال کی جنت تک پہنچ جائے گا. کہ عروۃ الوثقی سے متصل ہو جاؤ، پروردگار عالم کی محبت کے حقدار ہو جاؤ گے. اب آیت الکرسی کو ذرا اور آگے پڑھیں آپ. ہماری گفتگو رہی ہے حضرت سلمان نے جو پیغام دیا ہے، ولایت کا پیغام دیا ہے. سلمان کی زندگی ولایت کا پیغام دیتے ہوئے نظر آتی ہے، اور آیت الکرسی یہ بتاتی ہے کہ پروردگار عالم تمہیں باطل ولایتوں سے نکال کر اپنے نور کی جانب لے کر جاتا ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. پروردگار وہ ہے، ولی ہے. کس کا؟ کن لوگوں کا ولی ہے؟ جو ایمان لے کر آئے. کیا کرتا ہے؟ یخرجہم من الظلمات الی النور، ظلمات سے نکالتا ہے، نور کی طرف لے کر جاتا ہے. اب یہاں پر عربی ادب جاننے والے افراد بھی ممکن ہے موجود ہوں، تو ایک لطیف نقطہ پیش کروں اور پھر اپنی گفتگو کے اگلے مرحلے میں آج ایک اور صحابی جلیل القدر کی بات ہم کریں گے. کہ ایک لطیف نطقہ جو اس قرآن کی آیت کے اندر موجود ہے کہ پروردگار عالم ولی ہے مومنوں کا. کیا کرتا ہے مومنوں کے ساتھ؟ یخرجہم من الظلمات الی النور، انہیں ظلمتوں سے نکالتا ہے، نور کی طرف لے کر جاتا ہے. عربی لغت کے اعتبار سے ظلمت، تاریکی یا گمراہی، لفظ جو استعمال ہوا ہے قرآن کے اس موقع پر وہ ہے یخرجہم من الظلمات الی النور، ظلمات سے نکالتا ہے، نور کی طرف لے کر جاتا ہے. ظلمات ہے جمع کا صیغہ عربی لغت کے اعتبار سے. جمع کے صیغے کے اندر دو طرح کی کوانٹیٹیز بیان ہوتی ہیں، ایک منیمم کوانٹیٹی ہے اور ایک میکسیمم کوانٹیٹی ہے. منیمم کوانٹیٹی کیا ہے؟ کیا کم سے کم تین ظلمتوں سے نکالے گا. اور میکسیمم کوانٹیٹی اعلیٰ ماشاء اللہ، جتنی بھی ظلمت ہو، جتنی بھی تاریکی ہو، جتنی بھی گمراہی ہو، اب یہاں کہ تین ظلمتوں سے نکالے گا، تین گمراہیوں سے نکالے گا، ایک نور کی طرف لے کر جائے گا. اب کوئی سوال کرے پروردگارہ کون سی ظلمتیں ہیں، کون سی گمراہی ہے جس سے تو نکالنا چاہتا ہے اور ایک نور کی جانب لے کر جانا چاہتا ہے، تو اب معصوم کی روایتوں کے اندر جملے ملتے ہیں کہ تین طرح کی گمراہیاں تھیں، پروردگار عالم نے تین چیزوں سے تمہیں نکالنے کی کوشش کی ہے. پہلی گمراہی ہے شرک کی گمراہی، دوسری گمراہی ہے کفر کی گمراہی، اور تیسری گمراہی ہے نفاق کی گمراہی. اب اگر کوئی ان گمراہیوں سے نجات پانا چاہتا ہے تو کیا کرے؟ کہا اپنا کلمہ پڑھو، تمہیں خود پتہ چل جائے گا کہ تم نجات یافتہ ہو یا نہیں. جب تم لا الہ الا اللہ کہتے ہو شرک کی گمراہی سے نکل جاتے ہو، جب تم محمد الرسول اللہ کہتے ہو کفر کی گمراہی سے نکل جاتے ہو، جب تم علی ولی اللہ کا نعرہ بلند کرتے ہو نفاق کی گمراہی سے نکل جایا کرتے ہو. ایک مطلب درود پڑھیے محمد والے محمد پر. کہ تین طرح کی ظلمتیں ہیں،
खुदा तीन गुमराहियों से निकाल कर एक नूर की जानब लेकर जाना चाहता है। खुदा वली है तुम्हारा, मोमिनीन का वली है। वो तीन जुल्मत है, शिर्क की गुमराही है, कुफर की गुमराही है और निफाक की गुमराही है। अगर शिर्क की गुमराही को दूर करना चाहते हो ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, अगर कुफर की गुमराही को दूर करना चाहते हो मोहम्मद रसूलुल्लाह कहो, और अगर निफाक की गुमराही को दूर करना चाहते हो तो फिर अलीयुन वलीयुल्लाह कहो। और ये वो इस्तेआरा है, ये वो ताबीर है जो सहाबी जलीलुल कदर ने उस वक्त इस्तेमाल की कि जब पैगंबर का विसाल हो चुका था, लोग मुनहरिफ हुए थे और एक शख्सियत ऐसी थी, तारीख की दो शख्सियतों का तज़किरा किया लेकिन एक शख्सियत को भेज दिया गया था शाम, एक शख्सियत मदीना के अंदर मौजूद थी और उसका मदीने की गलियों के अंदर एक ही नारा था कि तुम उसको कैसे फरामोश कर सकते हो कि जिसको परवरदिगार आलम ने बुग्ज़ और निफाक के दरमियान हद फासिल करार दिया है। तुम उसको कैसे फरामोश कर सकते हो जिसको कुफ्र और ईमान के दरमियान हद फासिल करार दिया है। एक ज़ात थी जिसका नाम तारीख में लिखा है अम्मार यासर, अम्मार यासर कायनात का वो सहाबी की जिसके बारे में ऐसे जुमले तारीख ने लिखे हैं कि कमोबेश ऐसे जुमले खुद पैगंबर ने बाज़ मकामात पर अहम ताहरीन के लिए इस्तेमाल किए हैं। वो ताबीरें अम्मार यासर के लिए मिलती हैं। अम्मार यासर की पूरी ज़िंदगी हमारे लिए बहुत बड़ा पैगाम है इस उनवान से कि जो ज़िंदगी उन्होंने गुजारी, कुतुब में पढ़ते हैं, स्कूल्स में पढ़ाया जाता है कि अम्मार यासर वो हैं कि जो इस्लाम के अव्वलीन तरीन लोगों में से हैं, यकीनन उन इब्तदाई चार अफराद में से हैं या पांच अफराद में से हैं कि जिन्होंने इस्लाम को कबूल किया है। और इस्लाम को कब कबूल किया है, इनके वालिद यासर कबीला बनी मखज़ूम से ताल्लुक़ था, यमन के रहने वाले थे, मखज़ूम से ताल्लुक़ मक्के में आने के बाद बना, यमन से निकले हैं मक्के में आए और मक्के में कबीले मखज़ूम की एक शख्सियत हुज़ैफ़ मखज़ूमी के पास आकर ठहरे। हुज़ैफ़ मखज़ूमी के पास जब ठहरे, मक्के से जाने का दिल ना हुआ, मक्के में ही ठहर गए। और जब मक्के में ठहरे तो हुज़ैफ़ की एक कनीज़ थी, कनीज़ को आज़ाद किया और हज़रत यासिर से उसका अक़्द करवाया, जिस कनीज़ का नाम था सुमैया। हज़रत यासिर और हज़रत सुमैया इन दोनों के अक़्द के नतीजे में जिस शख्सियत की विलादत हुई उसका नाम है अम्मार, अम्मार यासिर। जब मक्के के अंदर रह गए, कबीले मखज़ूम एक बहुत ही मोहतरम कबीला था, कुरैश में किसी की ज़रूरत नहीं थी कि अगर कबीले मखज़ूम वाला किसी को पनाह दे दे तो उसकी तरफ हाथ को बढ़ाए। जब कबीले मखज़ूम के अंदर आकर रहने लगे, हुज़ैफ़ मखज़ूमी के घर में रहने लगे, हुज़ैफ़ा ने कहा कि हम इस रिश्ते को मजबूत करते हैं, तुम मेरे हलीफ बन जाओ। हलीफ बनने का तरीका क्या है, यानी तुम मेरे ऐसे दोस्त बन जाओ कि गोया तुम्हें लोग मेरे साथ वाला तस्वुर करें। तो क्या करना होगा, क्या तुम चलो मेरे साथ मेरे अकायद की गवाही दे दो, लोग तुम्हें भी वैसा ही समझेंगे जैसा मुझे समझते हैं। और जब जनाब यासिर से कहा कि जाकर गवाही देनी है, क्या क्या गवाही देनी होगी, क्या लात और उज़्ज़ा को माबूद कहना पड़ेगा, क्या मैं पसंद ही नहीं करता कि इन बुतों को माबूद कहूँ जो हाथों से बनाए हुए हैं, मैं इन बुतों को पसंद ही नहीं करता। लेकिन एहतराम का एक रिश्ता है, एहतराम के रिश्ते की बुनियाद पर हुज़ैफ़ा ने कुछ भी नहीं कहा। क्या मेरा अकीदा ये है कि कोई है जो इस कायनात को बनाने वाला है, यानी उस वक्त के जब उस माहौल के अंदर जब इस्लाम नहीं मौजूद है ज़ाहरी एतबार से, उस वक्त भी जनाब यासिर का अकीदा ये है कि कोई है जो इस कायनात को बनाने वाला है। और जैसे ही इत्तला मिली है, जैसे ही इत्तला मिली कि कोई शख्सियत है जिसने मक्के के अंदर दीन मुबीन इस्लाम की तरवीज को शुरू किया है, ज़ैद बिन अरकम दार अरकम आज भी मक्के के अंदर वो मकाम मौजूद है बिल्कुल सफ़ा के किनारे के ऊपर कि जिसको निशानी के तौर पर बताया जाता है कि जहाँ पर ख़त्मी मरतबत ने इब्तदाई तबलीग का आगाज़ किया, दार अरकम के अंदर बुलाया जाता है, दावत ज़ुलशीरा के वाक़ियात भी वहीं पर दर्ज किए गए, लोगों को बुलाया जाता है, दीन मुबीन इस्लाम को फैलाया जाता है। अम्मार और हज़रत यासिर ये पूरा घराना, तारीख ने हज़रत यासिर के दो बेटों का तस्करा किया है, हज़रत यासिर की जौजा का तस्करा किया है, अम्मार और इनके भाई अब्दुल्ला, इन चार लोगों का तस्करा किया कि जो इब्तदान इस्लाम में दाखिल हुए, इस्लाम को कबूल किया पैगंबर के पास आकर। हुज़ैफ़ मखज़ूमी का इंतकाल होता है, अबू जहल का ताल्लुक भी कबीले बनी मखज़ूम से है, किसी में ज़रूरत नहीं कि इनके ऊपर कोई हाथ डाल सके, लेकिन अबू जहल ने जसारत की, इनके ख़ानदान वालों को घर से बाहर निकाला, यहाँ तक कि एक बयाबान में लेकर आया जो मक्के से बाहर था जहाँ पर ग़ुलामों को मारा जाता था, और वहाँ पर जुल्म करना शुरू किया, जो तारीख के बाद में दर्ज है और आप सुनते हैं कि क्या किया। लोहे की ज़रा पहनाई, गर्मी की हिद्दत के अंदर सारे के सारे घर वालों को खड़ा कर दिया, लोहे का गर्म होना है कि जिस्म जल रहा है, यहाँ तक कि एक बड़ी सी खाल ली जिसमें पानी को भरा और उसको चारों तरफ से सींच दिया, इनको अंदर डाल दिया, पेट में पानी जाता है,
और तरह तरह की अजियतें देता है, जब मरने के करीब महसूस होते हैं इनकी जान को बचाता है कि ऐसी अजियत दी जाए कि ना जी सके ना मर सके। और जब ये इंतहा को पहुंची है, एक मरतबा पैगंबर का गुजर हुआ है, हजरत यासिन ने पैगंबर को देखा है और एक मरतबा सवाल किया कि या रसूल अल्लाह कब तक ये मुसीबतें देखेंगे, और पैगंबर का जुमला है, इस्लाम ला चुके हैं, पैगंबर का जुमला है सब्रन अला आल यासिर, ए आल यासिर सब्र करो, इसका नतीजा तुम्हें जन्नत की नेमतों की सूरत के अंदर मिलने वाला है। जब पैगंबर से जुमला सुना मुतमईन हो गए। उसके बाद ये मुसीबतें और बढ़ी हैं कि अब तो पैगंबर भी गोया हामी हैं, हिमायत करने वाले हैं, और मुसीबत इस लेवल तक बढ़ी है कि एक मरतबा अबू जहल ने इस अंदाज से काम किया है कि हजरत सुमैया को कत्ल किया। हजरत यासिर इस कैफियत के अंदर हैं, एक मतलब दुरूद पड़ी मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, हजरत सुमैया को कत्ल किया है हजरत यासिर की आंखों के सामने, हजरत अम्मार इस मंजर को देख रहे हैं, और फिर ये कैफियत आई है कि एक मरतबा आग को जलाया गया है और इस पूरे खानवादे को डाला जा रहा है, और जब पैगंबर को मालूम चला है, पैगंबर बनफ से नफीस तशरीफ लाए हैं, और ये जुमला कहा है, ये जुमला हजरत अम्मार के लिए तारीख में मिलता है। और ये कब कोट हुआ? ये उस वक्त कोट हुआ कि जब मस्जिद नबवी की तामीर हो रही थी। मस्जिद नबवी की तामीर के दौरान लोगों ने देखा कि पैगंबर ने दो दो लोगों के ग्रुप्स बनाए हैं कि जो मस्जिद नबवी की तामीर कर रहे हैं, ईंट को उठाते हैं, मस्जिद नबवी की तामीर के लिए ईंट को रखते हैं, और पैगंबर ने कहा है कि ईंट को उठाकर रखते जाओ, मस्जिद की दीवारों को बुलंद करते जाओ, यहाँ तक कि मस्जिद की तामीर मुकम्मल हो जाए। खुद पैगंबर भी शरीक हुए। अम्मार से देखा ना गया, क्या या रसूल अल्लाह हम में से हर एक पत्थर उठाएगा, मुझसे ये बर्दाश्त नहीं होता कि आप काम करें। पैगंबर आप बैठ जाइए, पैगंबर को बिठाया है, और खुद एक पत्थर उठा रहे थे उसके बजाय दो पत्थर उठाने लगे, और लोगों से कहते थे देखो पैगंबर वाला बोझ मैं उठा रहा हूँ, और जब पैगंबर वाला बोझ मैं उठा रहा हूँ मैं यहाँ पर आकर काम कर रहा हूँ। देखे पसीने में शराबोर है, रिदा हटती है, जब रिदा शानों से हटती है, पीठ से हटती है, लोग देखते हैं कि सर अम्मार का पूरा जिस्म जला हुआ है। किसी ने सवाल किया रसूल से कि या रसूल अल्लाह अम्मार की ये पुश्त जली हुई है, क्या ये उन सख्तियों के निशान हैं कि जो अम्मार ने इस्लाम की रहम में बर्दाश्त की हैं, कि जब आग में डाला गया इन्होंने मुझे पुकारा, जब पैगंबर को पुकारा पैगंबर तशरीफ लाए और ये जुमला कहा, वही जुमला जो परवरदिगार आलम ने कुरान करीम में हज़रत इब्राहिम के बारे में इस्तेमाल किया कि जब नमरूद ने आतिश में डाला था, परवरदिगार आलम इस अंदाज से मुखातिब हुआ, या नारु कूनी बर्दन व सलामा, ए आग सलामती वाली बन जा और ठंडी बन जा। पैगंबर ने जुमला इरशाद फरमाया कि या नारु कूनी बर्दन व सलामन आला यासिर व आल यासिर, कि ए आग ठंडी हो जा आल यासिर के लिए। तो उसके बाद से यासिर और आल यासिर पर कभी आग ने जलाना नहीं किया। ये उससे पहले के निशानात हैं, और उस मुशक्क़त को लोगों के सामने देखा लोगों ने कि पैगंबर की नियाबत के अंदर पत्थर उठाकर रख रहे हैं। अम्मार का ज़र्फ ये है, तो वह अम्मार जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को इस अंदाज से गुजारा कि माँ बाप सामने शहीद हुए, यहाँ तक कि भाई को सामने शहीद किया गया, सीने के अंदर नेज़ा मारा गया बाबा के, भाई को इस अंदाज से मारा गया कि गले के पास नेज़ा मार कर उसे मारा गया। और जब ये कैफियत आई और अम्मार की जान पर बनाई, तो अम्मार ने एक जुमला कहा कि अबू जहल कहने लगा ला तो उज्जा को अपना माबूद मानो। इस मरहले पर अम्मार ने अबू जहल के सामने एक मरतबा ये कह दिया कि मैं ला तो उज्जा को मानता हूँ। जुमला तो कह दिया, थोड़ी तख़फीफ़ मिल गई। जब तख़फीफ़ मिल गई बाहर निकले, और बाहर निकलना था कि एक मरतबा पैगंबर की खिदमत में आए और रोने लगे, और पैगंबर की खिदमत में आकर रोने लगे। हमारे मज़हब का पूरा एक फ़लसफ़ा हज़रत अम्मार की ज़ात से हमें मिला, और वह है तकैया का फ़लसफ़ा, कि ज़रूरी नहीं हर मकाम पर हर अकीदे का इजहार कर दिया जाए। विलायत व बराअत भी असरार आले मोहम्मद में से है, हर कोई संभालने का मुतहम्मिल नहीं है। विलायत भी संभाली नहीं जा सकती, बराअत भी नहीं संभाली जा सकती, क्योंकि पैगंबर का जुमला है। ये जुमला पैगंबर ने उस वक्त कहा था मेरे कायनात को, या अली तेरे वो फ़ज़ाइल में बता दूँ लोगों को कि मुझे खौफ है अगर ये फ़ज़ाइल लोगों को मालूम चल जाए तो तेरी कदमों की खाक उठाए और उससे चीज़ों को पैदा करना शुरू कर दें। मुझे खौफ है कि वो लोग जिन्होंने ईसा को खुदा का शरीक बनाना शुरू कर दिया था वैसी फजीलतें तेरी गिनना शुरू कर देंगे। तेरे फ़ज़ाइल इससे कहीं ज़्यादा है, लेकिन मैं बता नहीं रहा कि तेरी उम्मत गुमराही के अंदर मुब्तला हो जाएगी। तो विलायत भी इसरार आले मोहम्मद में से है, बराअत भी इसरार आले मोहम्मद में से है। अम्मार ने जुमला कहा कि मैं ला तो उज़्ज़ा को मानता हूँ, पैगंबर के पास आया, रोने लगे। और जब पैगंबर की खिदमत में आए, पैगंबर ने रोते हुए देखा, यहाँ अम्मार का आना था, कुरान करीम की आयत नाजिल हुई सूरह मुबारक नहल 16 सूरह 106 नंबर की आयत,
کہ جب کوئی شخص خدا کے مقابلے پر کسی کو شریک بنائے الا من اکرہ قلبہ ومطمئن بالایمان، مگر یہ کہ اس نے خدا کے مقابلے پر جس کو لا کر کھڑا کیا گیا مجبوری کے عالم میں لا کر کھڑا کیا، وقلبہ مطمئن بالایمان، جبکہ اس کا دل مطمئن تھا ایمان کے ساتھ، تو پروردگار عالم اسے سزا نہیں دے گا، بلکہ اسی کا نام تقیہ رکھا ہے شریعت نے، اسی کا نام تقیہ رکھا ہے شریعت نے۔ پیغمبر مسکرایا اور کہا عمار تو نے کوئی گناہ کا کام نہیں کیا، تو کفر اختیار کر کے نہیں آیا، تو آیا ہے خدا نے آیتوں کو نازل کیا ہے۔ اور عمار وہ ہیں جن کے بارے میں کم و بیش 12 سے 14 آیتیں قرآن کریم کی ہیں جو عمار کے فضائل کے اعتبار سے بیان کی جاتی ہیں، یہاں تک کہ مفسرین اس آیت کا بھی حوالہ دیتے ہیں جس آیت کو ہم امیر کائنات کے اعتبار سے کوٹ کرتے ہیں، کہ مفسرین لکھتے ہیں یہ اس آیت کا حقیقی مزداق امیر کائنات کی ذات ہے، لیکن اگر اور مصادیق تلاش کرنا شروع کریں تو بلال حبشی بھی ہے، عمار یاسر بھی ہیں، کہ جب ان پر مصیبتیں ڈھائی جاتی تھیں یہ پروردگار عالم کی وحدانیت کا نعرہ بلند کرتے تھے، اللہ اکبر اللہ اکبر کہتے تھے، پروردگار عالم نے انہیں مزداق بنایا کہ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جنہوں نے اپنے نفوس کو بیچ دیا ہے لیکن مرضی پروردگار کو خرید لیا ہے۔ عمار یاسر کی ذات اقدس وہ ذات اقدس ہے، اور وہ عمار کیا پیغام دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ عمار کی زندگی کے واقعات بہت زیادہ طولانی بھی ہیں، اور بہت سارے ایسے واقعات جو یہاں پر ممکن ہے کہ مجمع کے اندر بیان کرنا بھی ممکن نہ ہو، کیونکہ عمار وہ واحد شخصیت ہیں کہ جنہوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے امیر کائنات کے مخالفین کا، عمار وہ ہیں جنہوں نے ڈٹ کر احتجاج کیا ہے امیر کائنات کے دشمنوں کے مقابلے پر، کہ جب امیر کائنات کے دشمنان موجود تھے عمار نے جا کر، ایک مرتبہ درود پڑھ دیجئے محمد و آل محمد، عمار نے ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے، احتجاج کیا ہے، بلکہ ان لوگوں کے نمائندے بن کر گئے کہ ان لوگوں نے اپنے احتجاج کو ریکارڈ کرایا تھا کہ جا کر بیان کیجئے کہ بیت المال جس کے تصرف کے اندر ہے وہ بیت المال کی تقسیم ایسے کی جائے جو خدا کی طرف سے بتایا ہوا طریقہ کار ہے، اس بیت المال کے اندر ناجائز تصرف نہ کیا جائے۔ عمار ان لوگوں کے نمائندے بن کر گئے ہیں، اور جب نمائندے بن کر گئے ہیں عمار سے کہا گیا کہ اے فرزند سمیہ کہ تو میرے مقابلے پر اکڑ کھڑا رہے گا، کہ تو میرے مقابلے پر آئے گا، اور عمار کا خوبصورت جملہ ہے کہ تیرا اور میرا کوئی مقابلہ ہے ہی نہیں، تیرا اور میرا کوئی مقابلہ ہے ہی نہیں، اور یہ بتلایا کہ غلط تو کر رہا ہے، میں تیرا خیر خواہ بن کر آیا ہوں کہ اس کام سے باز آ جا جس کام کو تو انجام دے رہا ہے۔ یہاں تک کہ عمار پر وہ ظلم ہوا کہ عمار کی پسلیاں توڑ دی گئیں، عمار کے جسم کی ہڈیوں کو توڑا گیا، اور عمار کے قبیلے والے مقابلے پر آ گئے تھے کہ اگر عمار کو کچھ ہوا تو اس کا بدلہ لیا جائے گا۔ وہ عمار کہ جس نے زندگی کو ایسے گزارا ہے کہ امیر کائنات کے ساتھ گزارا ہے، معصوم کی روایتوں کے اندر جملہ ملتا ہے کہ جس نے عمار سے محبت کی وہ مؤمن ہے، یہ جملہ اہل بیت اطہار اور خانوادہ عصمت و طہارت کے لیے ملتا ہے، یہ جملہ ملتا ہے عمار سے جس نے محبت کی وہ مؤمن ہے، اور عمار سے جس نے محبت نہ کی وہ منافق ہے۔ اس انداز سے معصومین کی روایت کے جملے ملتے ہیں، 3 سے 4 روایتیں ایسی ہیں جو مختلف سندوں کے ساتھ مختلف متنوں کے ساتھ ملتی ہے کہ پروردگار عالم نے اصحاب میں سے کچھ اصحاب کو ایسا قرار دیا کہ جن اصحاب کے سبب پروردگار عالم رحمتوں کا نزول کرتا ہے، پروردگار عالم نیکیوں کو بانٹتا ہے، پروردگار عالم رزق کو بانٹتا ہے، رحمتیں جن کے سبب سے نازل ہوتی ہیں ان میں سے عمار بھی شامل ہیں، سلمان بھی شامل ہیں، مقداد بھی شامل ہے، حذیفہ بھی شامل ہیں، کہ ان کی محبت کو اپنے اوپر واجب کرو، ان کی محبت کو واجب کرو گے تو اہل بیت کی محبت تک پہنچ سکو گے۔ وہ عمار یاسر کہ جس کی زندگی کا پیغام کیا ہے، امیر کائنات کی محبت، کہ علی ابن ابی طالب کو درک کرنے کی کوشش کرو، علی کی ولایت کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ اور جب عمار واقعہ کوٹ کرتے ہیں، اب 2 روایتیں حضرت عمار سے متصل میں آپ کی سماعتوں کے نظر کروں تاکہ یہ معلوم چل سکے کہ عمار نے اپنی زندگی کو کس مشن کے تحت گزارا ہے۔ بے شمار واقعات ہیں جس میں ہم ولایت و برات کے مختلف پہلو لے سکتے ہیں، لیکن عمار کی زندگی نے بے شمار پیغامات خود اہل بیت کی محبت کے دیے ہیں کہ اہل بیت ہے کیا، اہل بیت کو پہچانو کہ کیا ہے۔ عمار موجود ہیں امیر کائنات کے ساتھ، اور امیر کائنات کے پاس ایک مرتبہ آتے ہیں اور اپنے فقر کا ایک مرتبہ اظہار کرتے ہیں کہ یا علی میں عمار آپ کے سامنے حاضر ہوں، مجھ پر قرضہ ہے، قرضے کی ادائیگی کرنی ہے، میرے پاس کچھ بھی موجود نہیں ہے کہ کچھ ادا کر سکوں۔ امیر کائنات کے سامنے سوال کیا ہے، ویسا ہی سوال کہ جیسا سوال تاریخ میں اس وقت ملتا ہے کہ جو
फिज़ा के फ़ज़ाइल के अंदर तस्करा होता है कि जब लोग आए अमीर कायनात के पास, देखा कि अमीर कायनात की ज़िंदगी का तरीक़ेकार ये है कि इंतहाई सादा सी ज़िंदगी है, और सादा सी ज़िंदगी गुजारते हुए अली इब्न अबी तालिब अपने बच्चों के लिए, अपनी औलाद के लिए किसी किस्म की कोई आसाइश मुहैया नहीं कर रहे। फिज़ा हबश की शहज़ादी रही है, जोड़ूंगा इस जुमले से जिस जुमले पर मैंने आपको लाकर खड़ा किया, फिज़ा हबश की शहज़ादी रही है। शहज़ादी होने के नाते बहुत सारे उलूम को हासिल किया है, इल्म कीमिया को भी हासिल किया है। एक मतलब अमीर कायनात की खिदमत में आती हैं और ये जुमला कहती हैं, मदीने का वाकया है और अमीर कायनात के सामने आकर ये जुमला कहती हैं कि या अमीर अलमोमिनीन, मैं चाहती हूँ कि आप अपने घर वालों के लिए आसाइश को फराहम करें। कफिजा क्या किया जाए कि या अली, अगर मुझे कोई ईंट मिल जाए तो मैं कुछ आपको हदिया करना चाहती हूँ। एक ईंट उठाई है, अमल को किया है, ईंट सोने में तब्दील हुई, सोने में तब्दील होना था, अमीर कायनात की खिदमत में हदिया किया और कहा या अली इसको बेच कर अपने लिए आसाइश मुहैया करें, अपने बच्चों के लिए आसूदगी मुहैया करें। मौलाए मुत्तकियान ने उस ईंट को देखा है, मुस्कुराए और कहा फिज़ा हम वो नहीं हैं जो इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी का हदफ बनाएं, हम वो नहीं हैं कि जो इस चीज़ के लिए ज़िंदगी गुजारें। मौला मुसल्ले इबादत पर थे, मुसल्ले को हटाया, ज़मीन पर कदम को मारा है, देखा सोने का समंदर जारी हो रहा है। का खुदा ने हमारा इख्तियार इतना दिया है कि सारी की सारी चीज़ें हमारे इख्तियार में हैं, लेकिन हमारी ज़िंदगी के हदाफ ये नहीं हैं। अब अम्मार आते हैं, मौला मकरूज़ हूँ, कर्ज़दार हूँ, जिसने मुझे कर्ज़ दिया कर्ज़ ख्वाह मुझसे मुतालबा कर रहा है, मौला क्या करूँ? मौला ने कहा सामने पत्थर पड़ा हुआ है, उसे उठा ले और उससे कर्ज़ अदा कर दे। अम्मार मुस्कुराए, मौला ये पत्थर मेरे कर्ज़े की अदायगी का सबब कैसे कर सकता है? मौला ने कहा इस पत्थर के सामने अली का नाम तो ले ले, इस पत्थर के सामने अली का नाम तो ले ले, मौजदात आले मोहम्मद के अंदर ये रिवायत दर्ज है, इस पत्थर के सामने अली का नाम तो ले ले। या अली कहकर पत्थर को उठाया है, एक मरतबा सोने के अंदर तब्दील हो गया। मौला ने कहा जितनी हाजत है उतना रख ले, बाकी वापस कर देना। का मौला ये तो सख्त है, नरम कैसे होगा? का जिस नाम से इसको पत्थर से सोने में तब्दील किया है उसी नाम से इसको नरमी में तब्दील कर दे, क्योंकि ये वो नाम है कि जब परवरदिगार आलम ने दाऊद को, परवरदिगार आलम ने दाऊद को कुव्वत अता की, हम पढ़ते ना या मुलय्यन अलहदीद अल दाऊद अलैहिस्सलाम, ए दाऊद के लिए लोहे को नरम करने वाले। मौला ने कहा जब परवरदिगार आलम ने हजरत दाऊद को ये कुव्वत दी कि लोहा नरम हुआ, तो वो लोहा कब नरम हुआ था? कि जब दाऊद ने अली इब्न अबी तालिब का वसीला खुदा की बारगाह में दिया था, खुदा ने लोहे को नरम कर दिया था, खुदा ने लोहे को नरम कर दिया। या मुलय्यन अलहदीद, दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। कि जिसने, जिस नाम ने हजरत दाऊद के लिए लोहे को नरम किया, वो नाम मेरा ही तो नाम था, मेरा नाम भी लोहा नरम हो जाएगा, लोहा नरम हुआ। अब यहाँ पर पत्थर सोने में तब्दील हुआ, सोना नर्म हुआ, जितनी हाजत थी अम्मार ने पूरी की, वापस वैसे ही रख दिया। अब ये अम्मार बता रहे हैं कि ये विलायत अली है कि अगर हजर के सामने पेश की जाए तो उसे कबूल किया करता है, हजर के सामने पेश की जाए। एक और रिवायत कि अली इब्न अबी तालिब को परवरदिगार आलम ने क्या अथॉरिटीज़ दी है, ये है विलायत अली इब्न अबी तालिब के बैठे हुए हैं मस्जिद कूफा के अंदर, और जब मस्जिद कूफा के अंदर बैठे हुए हैं अम्मार सामने साथ आकर बैठे हैं। रिवायतों के जुमले हैं कि अगर मौला के साथ कोई चार बंदे होते थे, अगर तीन में कोई और होता था तो चौथा अम्मार हुआ करता था। अम्मार ने मौला के साथ ऐसे ज़िंदगी गुजारी है। अम्मार हिजरत हवशा करके गए थे पैगंबर के हुक्म पर, मदीने आकर पैगंबर को ज्वाइन किया था, पैगंबर और अमीर कायनात के साथ अपनी ज़िंदगी को इस अंदाज से गुजारा है। बल्कि रिवायत के जुमले यहाँ तक है कि पैगंबर के विसाल के बाद अगर लोग हक को देखना चाहते थे, ये जुमला अम्मार के बारे में तारीख ने लिखा है कि पैगंबर इस अंदाज से इशारा फरमाया करते थे कि हक अम्मार के साथ है, अम्मार हक के साथ है। लिहाजा पैगंबर के साथ जब लोग मुतजलजिल हुए, देखना चाहते थे कि हक कहाँ पर है, तो अम्मार को देख लिया करते थे, और अम्मार वहाँ पर होते थे जहाँ पर हक हुआ करता था, यानी अली इब्न अबी तालिब हुआ करते थे। अब मस्जिद कूफा में अमीर कायनात के साथ मौजूद हैं, एक मरतबा मौलाए कायनात ने बैठे हुए हज़रत अम्मार को मुखातिब करके कहा कि अम्मार इसकी तस्दीक करो। कहा मौला मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा, आप किसकी तस्दीक की बात कर रहे हैं? कहा देखते नहीं, दो कबूतर नज़र आ रहे हैं, एक कबूतर एक कबूतरी है।
कहा मौला क्या देखो, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्या गुफ्तगु कर रहे हैं। मौला ने अम्मार के सामने से हिजाब को हटाया है, देखा कि कबूतर कबूतरी से कह रहा है कि मैं तुमसे बेपनाह मोहब्बत करता हूँ। अब आशिक व माशूक वाली बातें मिंबर से जेब नहीं देती, लेकिन चूंकि मौला का जुमला है और मौला बतला रहे हैं कि मैं तुमसे बेपनाह मोहब्बत करता हूँ, और वो जो नर मादा को गोया जुमला कह रहा है, मादा इंकारी है कि नहीं तू मुझसे मोहब्बत नहीं करता, तू किसी और के इश्क में भी गिरफ्तार है। दो मरतबा कहा है, इंकारी होती रही, यहाँ तक कि मौला ने मुखातिब करके कहा कि ए मादा अपने नर की बात को तस्लीम कर ले। वो बिल्कुल सच कह रहा है, ये जुमला कहना था कि उसने तस्लीम किया। अम्मार बरताए हैरत में मुतला है, मौला समझ में नहीं आया क्या माजरा है, क्या आप भी बात कर सकते हैं, क्या आप भी बोलियों को समझ सकते हैं। मारिफत का लेवल बहुत ऊपर है, लेकिन बतलाया जा रहा है कि अहले बैत की विलायत क्या है, क्या आप भी समझ सकते हैं। मौला ने कहा हम क्यों कर ना समझ सकेंगे, सुलेमान को ये ताकत परवरदिगार आलम ने हमारी मोहब्बत और हमारे इद्दिया के ज़रिए से तो दी थी। सुलेमान को खुदा ने ये ताकत उसी वक्त दी थी जब उसने हम अहले बैत का वास्ता परवरदिगार आलम की बारगाह में पेश किया था। ये अम्मार हैं जो इस रवायत को कोट करते हुए नज़र आते हैं। और फिर अम्मार की ही एक और रवायत, अब यहीं से मुत्तसिल हो जाऊँगा मैं अपनी गुफ्तगु को मंजिल मसाइब की जानिब लेकर जाऊँगा, कि अम्मार की ही रवायत जो आप अक्सर बेशतर सुनते हैं मस्जिद कूफा के अंदर। अब ये भी मेरे लिए शर्फ बनता जा रहा है कि रोज़ाना की मुझात पर कोई ना कोई मौका ऐसा आ जाता है कि किसी न किसी ज़ारत का एक मकाम आपकी समातों की नज़र कर देता हूँ। कि मस्जिद कूफा के अंदर मैंने कल बताया था दक्कतुल कज़ा, जहाँ मौला फैसले सादर किया करते थे। मौला ने एक फैसला सादर किया, तारीख का बहुत बड़ा फैसला, दो मकाम हैं बैतुल तश्त और दक्कतुल कज़ा, जहाँ पर फैसला सादर किया बैतुल तश्त, तश्त वाला घर। क्या वाकया था, मस्जिद कूफा के अंदर एक शख्स आया जिसका नाम तारीख में लिखा है अबुल गज़ब, अपनी बेटी को लेकर आया, और बेटी को लेकर आया है, मस्जिद कूफा में शोर मचा हुआ है, शहर कूफा में रश लगा हुआ है। कज़िया ये है कि ये शख्स शाम से आया है, शाम के हाकिम ने हज जारी कर दी थी, इसने कहा नहीं मैं अली इब्न अबी तालिब के पास जाऊँगा। सफ़र तय करके कूफा के पास आया है और कूफे के अंदर दाखिल हुआ है, मस्जिद कूफा के बाहर खड़ा हुआ था। अमीर कायनात को खबर दी गई कि मौला आपके सामने कज़िया लाया गया है। मौला घर से निकले हैं, मस्जिद कूफा में दाखिल हुए हैं, और जब मस्जिद कूफा में दाखिल हुए तो मौला ने आवाज़ सुनी कि एक खातून है जो परवरदिगार आलम को पुकार रही है, ए मलजा माबा, ए पनाहगाह हर एक की, ए सूरज को रोशनी देने वाले, ए चाँद को रोशनी देने वाले, ए गुमराहों के लिए हिदायत, ए मेरे परवरदिगार जो हर एक की पनाहगाह है, ए मेरे परवरदिगार मुझे रुसवाई से बचा ले, मैं तेरे दर में से एक दर पर आई हूँ, परवरदिगार मुझे निजात दे देना। केस लाया गया, केस क्या है, अबुल गज़ब नामी शख्स आता है, कहा मौला मैं रईसों में से हूँ शाम के, इज्जतदार आदमी हूँ, मेरा घर मेहमानों के लिए खुला रहता है, लोग मेरे घर पे आते हैं, खाना खाकर चले जाते हैं, मेहमान बनते हैं, लेकिन ये जो मेरी बेटी है इसने मुझे रुसवा करके रख दिया, इसने मुझे कहीं कहना छोड़ा, ये मेरी बेटी कुंवारी है लेकिन अब हामिला हो गई है, और मुझे इंतहाई अफसोस है कि ये दाग मेरे दामन पर लगना था, लोग जो मेरी इज्जत किया करते थे अब मेरी इज्जत पे उंगली उठा रहे हैं। मौला मुझे समझ में नहीं आता कि क्या माजरा है। एक मरतबा मौलाए मुत्तकियान ने अम्मार को बुलाया और अम्मार से कहा कि अम्मार जाओ मदीना कूफे वालों को बुलाओ, आज अली इब्न अबी तालिब ऐसा फैसला सादर करेगा कि मुहिब की मोहब्बत में इजाफा होता चले जाएगा, मुनाफिक के निफाक में इजाफा होता चला जाएगा, मुहिब की मोहब्बत में इजाफा होता जाएगा, मुनाफिक के निफाक में इजाफा होता चला जाएगा। सारे कूफे वाले जमा हो गए, कूफे की दाइयों को बुलाया गया कि जाकर चेक करो, दक्कतुल कज़ा के साथ बैतुल तश्त का मकाम है, घर बना हुआ था उस घर में बैठा का चेक करो, बताया गया कि मौला वाकिन ये हमल से है और ऐसा लगता है कि इसने फैले हराम को अंजाम दिया है। मौला ने उस खातून को बुलाया और कहा कि अब तू बता क्या कहना चाहती है। कहा मौला मेरा बाबा सही कहता है कि मैं कुंवारी हूँ लेकिन मैंने कोई खयानत नहीं की है, ऐ मौला मुझे समझ में नहीं आता कि क्या माजरा है, मैं आपके दर पे इसलिए आई हूँ कि आपका दर गलत फैसला नहीं करेगा, आपका दर मुझे खाली हाथ भी नहीं लौटाएगा, मैं यहाँ से अपनी पाकदामनी को साबित करवा के जाना चाहती हूँ, और कायनात में अगर मेरी पाकदामनी को कोई साबित कर सकता है तो वो अली इब्न अबी तालिब के साथ है। और ऐसे में उमर बिन हरीस, ये उमर बिन हरीस वो है जिसका तस्करा हज़रत मीसा में तम्मार के जिंदगानी में मिलता है कि उमर बिन हरीस के घर बाहर झाड़ू लगाया करते थे मीसा में तम्मार, और जब किसी ने सवाल किया कि मीसम यहाँ पर झाड़ू क्यों लगा रहे हो, क्या उमर बिन हरीस का पड़ोसी बनने वाला हूँ, उमर हंसता था मेरे घर के बराबर में तो कोई घर ही नहीं है, क्या वो दरख्त तो है जिस पर मुझे सूली लटकाया जाएगा, मुझे मेरा मौला कहकर गया है। उमर बिन हरीस
मौला के मुहिब्बों में से नहीं है, एक मरतबा मजाक उड़ाते हुए कहता है, या अली इस केस को आप ही सॉल्व कर सकते हैं, और इस केस को आपने सॉल्व कर दिया तो आपकी इमामत पर हम मुस्तहकम हो जाएंगे। यानी इतने साल गुजरने के बावजूद भी कुछ लोग ऐसे थे जो इमामत पर अभी तक मुतमईन नहीं थे। ए अली, आपके इस केस को सॉल्व करने के बाद हम आपकी इमामत पर मुतमईन हो जाएंगे। अब मौला ने एक मरतबा मस्तक को बिछाया है और बैठे हैं और जुमला कहा कि जा अल हक व ज़हक अल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका, हक आ गया है, बातिल मिट चुका है और बातिल बेशक मिटने के लिए है। एक मरतबा कहा कि ए अबुल गज़ब, शान के किस इलाके से आए हो? का मौला आप बताएंगे या मैं बताऊँ? मौला ने कहा तू फ़लाँ इलाके से आया है। एक मरतबा अल्लाह अकबर का नारा बुलंद किया। मौला ने कहा तू फ़लाँ इलाके से आया है, फ़लाँ कबीले से तेरा ताल्लुक़ है, ये बता कि तेरे इलाके के अंदर बर्फ़ बहुत हुआ करती है, कोई जाकर बर्फ़ ला सकता है? का मौला 250 फ़र्सा का फासला है, कौन तय करेगा? अब यहाँ कहती है मौलाए कायनात अपने मकाम पर बैठे हुए थे, मौला ने बेइजाज़त इमामत हाथ को आगे बढ़ाया है, जब हाथ वापस आया है तो उस इलाके के बर्फ़ का टुकड़ा साथ में मौजूद था, पानी बह रहा था। एक मरतबा दिया है और कहा कि जाओ उस घर में लेकर जाओ, तश लाया जाए, इस खातून को बिठाया जाए, बर्फ़ को रखा जाए, मौजूदा सादिर होगा, देख लेना कि क्या है। मौजूदा सादिर हुआ, रहम खातून से एक लोथड़ा बरामद हुआ और उसकी पाक दामनी साबित हुई कि हमल न था। जब मौला की खिदमत में आई, मौला ने पूरा वाक़ बयान किया कि जब तू 10 साल की थी, एक जरसूमा तेरे रहम में दाखिल हुआ था, इतना नशोनुमा पा गया कि ऐसा लगने लगा कि हमल है, तूने कोई गुनाह अंजाम नहीं दिया था। और उसके बाद ये जुमला कहा, यह परवरदिगार आलम की वो अता है जो हम अहले बैत अतहार पर है और इसके रावी का नाम है अम्मार इब्ने यासिर। अम्मार इब्ने यासिर कि मौला के विलायत के पैगाम को फैलाते हुए नजर आए कि अली की मोहब्बत को तर्क न करो, अली इब्ने अबी तालिब को पहचानो, खुदा ने अली इब्ने अबी तालिब को क्या रुतबा दिया है। और पैगंबर का जुमला है अम्मार के बारे में कि अम्मार, जब पैगंबर मस्जिद नबवी के अंदर देख रहे थे कि अम्मार ईंटों को लगा रहे हैं, पसीने में शराबोर हैं, दो दो ईंटें उठाई हुई हैं, पैगंबर ने एक जुमला कहा था कि रहम करे खुदा अम्मार पर, अम्मार को एक बागी गिरोह कत्ल करेगा, एक बागी गिरोह कत्ल करेगा। और अगर देखा जाए तो बागी गिरोह का ताल्लुक कहाँ से था? सिफीन के मैदान के अंदर हज़रत अम्मार को शहीद किया गया, कत्ल करने वाले थे शाम वाले। और ऐसा लगता है कि शाम के मिजाज की तरबियत ही ऐसे हुई है कि जो भी अली और औलाद अली से मोहब्बत रखता हो उसके मुकाबले पर आ जाओ। और इसका ततिम्मा हमें देखता है करबला के मैदान के अंदर, क्योंकि संदास अहले बैत और खानवाले अहले बैत को कूफा और कूफा से शाम ले जाया गया। ये आसान मुसीबत नहीं है, मैं कहकर गुजर जाऊं आप सुन लें हक अदा नहीं होता। चौथे इमाम का एक मरसिया है कि हमें कूफे में कैसे दाखिल किया गया, हमें कूफे में ऐसे दाखिल किया गया जैसे रूमी ग़ुलामों को दाखिल किया जाता था, जैसे रूमी ग़ुलामों को दाखिल किया जाता था। दरबार में लाया गया है, दरबार सजा हुआ है, मुनादी निदा दे रहा है, अली और फातिमा की बेटियाँ हैं, तमाशा देखो। चौथे इमाम को कूफे के दरबार में खड़ा किया गया है। जब कूफा काफिला पहुँचा है, मकातिल ने कुछ रिवायतों का तस्करा किया है, जब कूफा काफिला दाखिल हुआ तो एक मरतबा तमाम शहदा के सर नोके सना पर बुलंद थे, ज़ैनब कुबरा असीर बनाकर बैठी हुई थी कि एक मरतबा आवाज़ आई, अस्सलामु अलैके यबना रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैके या बिन्त रसूलिल्लाह, सलाम होए ए रसूल के बेटे आप पर, सलाम होए अमीरुल मोमिनीन के बेटे आप पर, सलाम होए रसूल की बेटी आप पर। एक मरतबा ज़ैनब की निगाह पड़ी कि इस मजमा अगियार में हर कोई ताने देने के लिए तो मौजूद है, ये कौन है जो हमें सलाम कर रहा है? यकायक निगाह पड़ी दारुल इमारा की छत पर, एक बेसर का लाशा था जो मुस्लिम का लाशा था, पुकार कर कहा, ए कूफे वालों, क्या तुम्हारे यहां जनाजों को दफनाने का रिवाज नहीं है? कूफे में काफिला दाखिल हुआ है, दरबार में काफिला दाखिल हुआ है, सैयद सज्जाद ने खुतबे दिए हैं, इस कूफे के दरबार के बारे में सैयद सज्जाद से सवाल किया गया। और कब सवाल किया गया? करबला के वाक़े के बाद सवाल किया गया। ए मौला, हम देख रहे थे आप दरबार में लाए गए, हमने उस वक्त भी देखा था जब मुस्लिम को लाया गया था, मौला मुस्लिम की कमर खमीदा न थी, मुस्लिम की गर्दन झुकी हुई न थी, मुस्लिम आँखों में आँखें डालकर बात कर रहे थे, मौला आप तो इमाम वक्त हैं, ए मौला क्या सबब है कि आप आँखों में आँखें डालकर बात न कर रहे थे? आपकी कमर खमीदा थी, आपकी नज़रें
झुकी हुई थी। क्या पूछने वाले तूने इंसाफ ना किया, पूछने वाले तूने कलेजे को जख्मी कर दिया। जब मुस्लिम आए थे या को तनहा आए थे, अरे जब मैं आया था मस्तूरात आले मोहम्मद के साथ आया था, सर उठाता था, निगाहें कभी जैनब के चेहरे पर पड़ जाती थी, कभी सकीना के चेहरे पर पड़ जाती थी। ये सैयद सज्जाद है जो इन आवाज़ों को सुन रहा था कि मुनादी निदा दे रहा है, अरे अली ओ फातिमा की बेटियां हैं, तमाशा दे। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا آلَ مُحَمَّدٍ أَيَّ مُنْقَلِبٍ يَنْقَلِبُونَ। बारे इलाहा हमारे इस कलील तवस्सुल को अपनी बारगाह में शरफ कबूलियत अता फरमा। मेरे परवरदिगार हम सब के गुनाह ने कबीरा और सगीरा की माफ़रत फरमा। हमारे मरहूमीन के गुनाह ने कबीरा और सगीरा की माफ़रत फरमा। हमारे वालदैन के गुनाह ने कबीरा और सगीरा की माफ़रत फरमा। मेरे परवरदिगार जो जो मोमिन जो जो हाजतें लेकर आया है परवरदिगार उसकी तमाम जायज़ शरई हाजात को पूरा फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार जो बेरोज़गार हैं बरसर रोज़गार फरमा, जो बरसर रोज़गार हैं फिर इसका हलाल तैयब में खुशहाल की इनायत फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार तेरी बारगाह में दस बदुआ होते हैं। ऐ मेरे परवरदिगार जो औलाद है जो औलाद हों औलाद सालिहा इनायत फरमा। इंतकाम करबला लेने के लिए अपनी आखिरी हुज्जत इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ को इज़्ज़त ज़ुहूर अता फरमा। हमें उनके मानो अंसार में शुमार फरमा। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا بحق محمد واهل بيته الطيبين الطاهرين। एक मरतबा सूरह मुबारक फातिहा और तीन मरतबा सूरह मुबारक इखलास हाजरीन महफिल के तमाम मरहूमिन खुसूसन मरहूम मरहूमा नरगिस बानो राजानी राजानी ख़ानदान के तमाम मरहूमिन तमाम शहदाए मिलत जाफ़रिया अल खुसूस मरहूम अल्लामा तालिब जौहरी मरहूम अल्लामा मुंतज़िर अब्बास नक़वी तमाम मरहूम मराजिन किराम को याद करते हुए एक मरतबा सूरह मुबारक फातिहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस्सिरातल मुस्तकीम सिरातल्लज़ीना अन'अमता अलैहिम ग़ैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد। بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد। بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد। اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات انك مجيب الدعوات انك على كل شيء قدير برحمتك يا ارحم الراحمين ماتم حسين।